अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम आपको बताएंगे खांसी का आसान तरीन और सस्ता तरीन इलाज। ऐसा इलाज जो सिर्फ नज़ला, खांसी, ज़ुकाम बल्कि सांस की तंगी की बेहतरीन दवा है। और आजकल आपको पता है हर कोई खांसी से हर बंदा परेशान है। जितनी मर्ज़ी मेडिकेशन कर लें, ट्रीटमेंट्स कर लें, और उनके अपने ही एक साइड इफ़ेक्ट है और बहुत ज़्यादा प्रोलॉन्ग उनका प्रोसीजर हो जाता है। मेडिसिन लेने के बावजूद भी आपकी ना तो आपकी नींद पूरी होती है, ना आपका कोई काम ढंग से पूरा होता है और बहुत ज़्यादा परेशानी है। तो और जितनी भी मेडिसिन ले लो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। पता नहीं ये क्या इशू आजकल चल रहा है कि मेडिसिन खाते जाओ, उनका साइड इफ़ेक्ट्स तो बहुत होते हैं लेकिन उनका कोई पॉजिटिव इफ़ेक्ट नज़र नहीं आता। तो आज हम इंशाल्लाह ताला आपको बहुत ज़बरदस्त रेमेडी देने लगे हैं वुमेंस एरिना में। तो आप सारी वीडियो को गौर से एंड तक देखिएगा ताकि आपको दरमियान में छोटे छोटे टिप्स भी जो मिलते हैं वो आपसे रह ना जाएं। तो हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। तो इसमें हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए 3 जड़ी बूटियाँ। एक हमें चाहिए काकड़ा सिंगी। काकड़ा सिंगी को स्टैशिया इंटीग्रीमा भी कहते हैं और इसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। ये एक दरख्त की छाल होती है और ये बहुत पुरानी बलगमी और काली खांसी को भी दूर करती है और ये इसके बहुत फ़वाइद हैं। लेकिन इसको थ्रू आउट मैनी मंथ्स इसे यूज़ नहीं कर सकते, मतलब बहुत ज़्यादा महीने मुसलसल इस्तेमाल इसका नहीं करना चाहिए। वो नुकसान देता है थोड़ा सा किडनी को, इसलिए बस इसकी मेडिसिन में जितनी क्वांटिटी बताई जाए उतने ही ली जाए और उतने ही दिन ली जाए ताकि इसका फ़ायदा ही पहुँचे। ये दमा सीने के अमराज के लिए इंतहाई मुजर्रब है। दिन रात जो लोग खांसी करते रहते हैं वो जब इसे इस्तेमाल करते हैं तो इससे इनको इंतहाई फ़ायदा पहुंचता है कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल उन्होंने रात को ये मेडिसिन ली है तो सुबह तक उनकी बलगम ऐसे ख़त्म हुई होती है कि उन्हें सांस की नाली में भी सुकून महसूस होता है। और दूसरी चीज़ जो हम इसमें यूज़ करेंगे वो है मुलट्ठी। अच्छा, काकड़ा सिंघी की एक और बात बताऊं कि ये दरख्त की एक छाल होती है, जड़ी बूटी कह लें इसे, हर्ब में इसका शुमार होता है और इसके अंदर एक जाला सा होता है। इसे अच्छी तरह साफ़ करके और इसको खाकस्तर कर लेना है, मीन्स इसको जला लेना है। तो उसकी हमें जला हुआ जो राख है हमें वो चाहिए। अच्छा, दूसरी चीज़ आ जाती हमारी मुलट्ठी। मुलट्ठी के भी बहुत फ़वाइद हैं। ये हमारी इम्यूनिटी को इम्प्रूव करती है, हमारी मेमोरी को बूस्ट करती है, ये हमारे प्रोटेक्ट करती है लिवर को, ये हमारे कफ़ को बहुत ज़्यादा फ़ायदा देती है। हार्मोनल जो इरेगुलेशंस होती है उसको ठीक करती है और हमारी जो स्किन की जितनी प्रॉब्लम्स होती हैं उसको सही करती है। ये वेट लॉस में बहुत हेल्प करती है, ये स्किन वाइटनिंग के लिए बहुत अच्छी है और ये हमारे हेयर फॉल को भी कंट्रोल करती है। तो मुलट्ठी के बहुत फ़ायदे हैं और यहाँ हम इसको लेंगे खांसी के फ़ायदे के तौर पर हम इसको इस्तेमाल करेंगे इस रेमेडी में। और जो तीसरी चीज़ हम इसमें यूज़ करेंगे वो है काली मिर्च यानी पेपर। और काली मिर्च के भी बहुत फ़वाइद हैं। मोटापे से महफूज करती है, हाजमा बेहतर करती है, मैदे की ख़राबी को दुरुस्त करती है, जिस्म में चिकनाई और बलगम के खुलियों को तोड़ने में अहम किरदार अदा करती है, आंतों में गैस बनने से रोकती है, जिस्म में चर्बी नहीं बनने देती। और यहाँ जो हम इसे इस्तेमाल करेंगे वो जो इसका एक है कि ये बलगम के खुलियों को तोड़ती है, मतलब बलगम बनने ही नहीं देती और अगर बने हों तो उसको ख़त्म करती है।
तो इसका तरीका इस्तेमाल क्या होगा, हम इसे बल्कि बनाएंगे किस तरह, वो ये है कि ये जो तीनों चीज़ें हैं हमने 50-50 ग्राम यानी हम वज़न ये तीनों चीज़ें ले लेनी हैं और इंतहाई बारीक पीस लेनी है और 150 ग्राम शहद में इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेना है और फिर आपने इसको रख लेना है। जिसको भी मर्ज़ है, चाहे दमा है, काली खांसी है, काली खांसी मतलब जो बहुत पुरानी खांसी हो चुकी हो और दिन रात इंसान खांसी ही करता रहे, और बहुत बहुत पुरानी खांसियों में भी ये बहुत मुफीद है। तो इसकी खुराक हम इस तरह लेंगे कि 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर और शाम। इससे आपका नज़ला, खांसी, ज़ुकाम और सांस की तंगी की बेहतरीन दुआ है और इसको आपने मैक्सिमम 3 हफ्ते तक इस्तेमाल करना है। लेकिन ये कि चंद दिन ही इस्तेमाल, इवन आप रात को अगर इसकी 1 डोज़ लेते हैं तो सुबह में आपको बहुत ज़्यादा फाका महसूस होगा। लेकिन ये कि आप अपने हस्बे ज़रूरत इसको इस्तेमाल कर सकते हैं 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, जितने दिन आप चाहें। लेकिन मैंने ये बताया है कि मैक्सिमम भी अगर आप इसे बाकी फ़वाइद के ज़ेरे असर देखते हुए इसको इस्तेमाल करना चाहें तो मैक्सिमम इसको आप 21 दिन यूज़ कर सकते हैं। बहुत बेहतरीन, बहुत आसान, बहुत सस्ता तरीन इलाज है और जो परफेक्ट है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करके मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको इसने कितना फ़ायदा दिया है और आपको इससे कितना ज़्यादा सुकून महसूस हुआ है। और एंड में मैं कहूँगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे बहुत प्रमोट करें, क्योंकि मैं आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी जो वैलिड रेमेडीज़ हैं वो ही लेकर आती हूँ। थैंक यू सो मच।